हेलो गाइस, माय नेम इज सोहेल रजा, यू आर वाचिंग माय चैनल रजा रेफ्रिजरेशन इन यूट्यूब। सो गाइस, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपके पास इन्वर्टर एसी है या नॉन इन्वर्टर एसी है, वो प्रॉपर तरीके से कूलिंग नहीं कर पा रहा है, आप अपने रूम में बैठे हो, आपको पसीने आ रहे हैं, जैसा पहले काम करता था वैसा आपका एसी कूलिंग नहीं कर पा रहा है, आपने हाल ही में उसे सर्विस भी कराया है, और अगर आप टेक्नीशियन है और उसका बैक प्रेशर आप चेक करते हैं, बैक प्रेशर भी ठीक है, और लेकिन चिलिंग नहीं आ पा रही है रिटर्न पाइप में, तो आपके लिए ये वीडियो है। और अगर आप कस्टमर हैं और आपको भी प्रॉपर तरीके से कूलिंग नहीं मिल पा रही है, आपने हाल ही में एसी सर्विस कराया है, गैस भी इसमें डलवा के आपने देख लिया है, फिर भी कूलिंग नहीं हो पा रहा है, तो आपको एक सॉल्यूशन बताता हूं मैं। और तो चलिएगा, इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि प्रॉपर कूलिंग कैसे होगी आपके रूम में, वो भी बिल्कुल गैस डाले बगैर, और ज्यादा उसमें कोई खर्च करने की जरूरत नहीं, आप अपने घर पे भी इसको ठीक कर सकते हैं। तो चलिएगा, इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल रजा रेफ्रिजरेशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जाइए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, ताकि इस टाइप के लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन होगी आप तक जल्द से जल्द पहुंचेगी। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, फ्रिज जैसी वॉशिंग मशीन में कुछ दिक्कत है, आपको मुझसे कुछ सजेशन चाहिए, मुझसे कुछ डिस्कस करना है आपको, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। और अगर आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इंस्टाग्राम की लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, और रजा रेफ्रिजरेशन 777 के नाम से मेरी आईडी है। गाइस जाइए, उसमें मुझे फॉलो करके मैसेज करिए, मैं आपका रिप्लाई देने की पूरी से पूरी कोशिश करूंगा। सो गाइस, हम बात कर रहे थे इन्वर्टर एसी या विदाउट इन्वर्टर एसी आपने लास्ट ईयर ही लगाया या लास्ट 2 ईयर पहले लगाया, या आपका एसी पुराना है और आप उसको रेगुलर सर्विस करा रहे हैं, लेकिन वैसी कूलिंग नहीं मिल पा रही आपके एसी को, तो आपको सबसे पहले ये करना होगा कि अपने आउटडोर जो एसी का आउटडोर यूनिट जहां भी लगा हुआ है, आप वहां पर जाइए और उसे कंडेंसर कॉइल को आप जेट पंप से सर्विस करिए। कंडेंसर कॉइल में डस्ट आने की वजह से प्रॉपर चिलिंग नहीं हो पाती है, और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैंने 20 से 25 एसी जो है इसी टाइप के जो प्रॉब्लम थे, मैंने उसको ठीक करके एसी को प्रॉपर तरीके से वर्क में लाया है। तो चलिएगा, इस वीडियो को बताता हूं मैं आपको कैसे साफ करना है अपने आउटडोर यूनिट को, और नॉर्मल पाइप से आप बिल्कुल साफ नहीं करिए अपने आउटडोर यूनिट को, आप इसमें जेट पंप का ही यूज करिए। तो चलिएगा, इस वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं कंडेंसर कॉइल में काफ़ी ज़्यादा डस्ट है। ये डस्ट आपको क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। हम सोचते हैं कि बाल्टी और मग से ये साफ़ हो जाता है, या हमारे पास प्रेशर पाइप है उससे साफ़ हो जाता है, ऐसा नहीं है। आपको जेट पंप का ही इसमें यूज़ करना पड़ेगा। ये डस्ट आने की वजह से होता ये है गाइस कि हमारा जो कंप्रेसर है वो आपका आधा घंटा और पौन घंटे चलने के बाद हीट होके बंद होता है, तो उससे प्रॉपर कूलिंग नहीं मिल पाती है हमको अपने रूम में। तो आप अगर कंडेंसर कॉइल को प्रॉपर तरीके से साफ़ कर देते हैं इस जेट पंप से, तो जो रूम का जो चिलिंग है, वो एसी जो चिलिंग करता है हमारा, वो एकदम प्रॉपर काम करने लग जाएगा। और जो हमारा एसी है, जो हमको 1 घंटा जो लग रहा था हमारे रूम को कूलिंग करने में, तो ये कम से कम आपका 15 से 20 मिनट में आपका जो रूम है वो प्रॉपर तरीके से चिल कर देगा आपका रूम, और बहुत ही अच्छे से कूलिंग करने लग जाएगा। जैसा आप नया इसको यूज़ करते हैं उसी टाइप से ये यूज़ होगा। हाँ, होता ये है गाइस कि हम इसको प्रॉपर तरीके से साफ़ नहीं करते हैं, मग बाल्टी से या पाइप से टेम्प्रेरी साफ़ कर देते हैं, लेकिन अगर ये प्रॉपर तरीके से साफ़ हो जाएगा तो इसकी जो रिसाइकल है, कूलिंग करने की रिसाइकल है, वो प्रॉपर तरीके से काम करने लग जाएगी, और जो हमारी एसी की जो चिलिंग है वो वापस आ जाएगी। सो गाइस, आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा डस्ट थी, और इस वजह से ये प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर पा रहा था, चिल नहीं कर पा रहा था, और रूम में जो बैठा हुआ इंसान है उसको पसीने वगैरह भी आ रहे थे। अगर आप अच्छे से इसको प्रॉपरली आप साफ़ कर देंगे जेट पंप 5 स्पीड से, तो आपका एसी बिल्कुल पहले जैसा वर्क करने लग जाएगा। सो गाइस, उम्मीद है आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो, तो उसे लाइक ज़रूर कर दें।